नमस्कार स्टूडेंट, टुडे वी कंटिन्यू द एक्सरसाइज 2A. इट इज डिपेंड ऑन द लॉ ऑफ द एक्सपोनेंट्स एंड आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू द लॉ ऑफ द एक्सपोनेंट्स. नाउ वी कंटिन्यू द एक्सरसाइज 2A. ओके, क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ लाइक दैट ऑल क्वेश्चन वी सॉल्व according to the law of exponents -1/2. Question is that -1/2 power 2 into -1/2 raised to the power 3. Now I have already explained you the law of the, if you have p upon q raised the power m and multiply r upon s raised the power n, p upon q, okay. If the base are same and powers are different, then we add it according to law m plus n. हमने क्या किया, इसको प्लस कर लिया. सेम वी अप्लाई इन आवर क्वेश्चन 1/2, बेस सेम है 2+3, देन आवर आंसर 1/2 raised to the power 5. ओके, आंसर ये भी लिख सकते हैं, अदरवाइज इफ़ यू वॉन्ट एक्सपेंड करना अगर हम चाहेंगे, देन वी राइट इट -1/2 -1/2 is 5 times. देन माइनस माइनस प्लस, 1 1 जब 1, देन डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में तो -1 आ गया, एंड डिनोमिनेटर में 2 2 जा 4 4 2 जा 8 8 2 जा 16 16 2 जा 32, देन योर आंसर भी -1/32. ओके, नाउ वी ऑल्सो सॉल्व द नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकेंड पार्ट ऑल्सो. वी हैव 3/7 raised to the power 2 एंड सेम लॉ वी यूज इट, मल्टीप्लाई वाला लॉ यूज कर रही हूँ मैं इसमें. ओके, बेस सेम है 3/7 3/7 एंड 3/7 एंड पावर्स आर डिफरेंट, एक्सपोनेंट्स आर डिफरेंट, सो वी यूज सेम लॉ ही यूज करना है हमें. 3/7 raised to the power of 2 plus minus 6 plus 5, देन 3/7 raised to the power 2 plus minus minus plus 5, देन यू हैव 3/7 2 minus 4 minus 6, देन यू गॉट 4 plus 5, अगेन 3/7 raised to the power 1, दैट बी योर आंसर, देन 3/7 इज योर आंसर. इज दैट क्लियर? नाउ आई एम गिविंग यू आर सम क्वेश्चन ऑन दिस. ओके, क्वेश्चन नंबर 1, 1/3 power 2 1/3 power 5 and 1/3 raised to the power minus 6. This question you solve as your homework. Next question also, 3/5 raised to the power minus 4 and 3/5 raised to the power minus 4. Question number 3rd part, -3/17 raised to the power 3 and multiply -3/17 power -5. These three question you solve according to the law of the exponents. Now I explain you another question, question number 3rd. Question number 3rd is that 7/10 raised to the power -4 divided by 7/10 raised to the power -6. The sign is between two rational number, the sign is divide, but base are same and powers are different, so we use the law of the divide. Divide ka law hum use karenge, kya tha, p by q raised the power m divided by p upon q raised the power n, base same hai na and power different hai, then we write p by q minus n. Okay student, 7/10 raised to the power -4 एंड -6, अकॉर्डिंग टू लॉ हमारा माइनस का साइन हो गया और 6 ऑलरेडी माइनस में था, सो डेट 7/10 raised to the power -4 -+6, देन यूर आंसर 7/10 power 2, देन यूर आंसर भी 7/10 multiply 7/10, 7 7 जा 49 एंड 10 10 जा 100, देन यूर आंसर भी 49/100. इज डेट क्लियर ना स्टूडेंट? नाउ I am also explain you the second question. Question is that 2 raised to the power minus 7
डिवाइडेड बाय 2^-10 एंड ब्रैकेट से बाहर आपके पास मल्टीप्लाई है. ओके नाउ फर्स्टली वी सॉल्व ब्रैकेट अकॉर्डिंग टू लॉ 2/7 -10. ओके मल्टीप्लाई 2^-3 एज इट इज. नाउ 2^-7 प्लस माइनस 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 प्लस 10 मल्टीप्लाई 2^-3 देन 2^3 10 -7 देन यू गॉट 3 एंड 2^-3. नाउ यू यूज द मल्टीप्लाई लॉ 3+-3 देन यू गॉट 2^-3 देन 2^0 3-3 क्या हो गया 0 हो गया देन 2^0 का मीनिंग क्या है 1 देन 1 बी योर आंसर. Now again I am giving you some question on this identity. Question number 1 -1/5 3/--1/5 -5. Question number 2 -3/8 3/-3 - 3/8 4. Okay student, these two questions you solve. Now I am explaining you another question. Question number 4 is that if you have 3/2 2 and whole power में again 2 है then you write it 3/2 powers क्या होंगी multiply हो जाएंगी 2 × 2 then you got 3/2 2^2 = 4 that be your answer. आप इसको expand करके भी लिख सकते हो otherwise that is also your answer. Okay now I am giving another example. Question number 5 -1/7 2 and again power 2 है question में and again power -1 है ना 3 powers में है 3 digits है power में then 1/7 same वही होगा power सारी multiply में आ जाएंगे then you have -1/7 2^2 = 4 4 × -1 then you got 4. आप इसको पॉजिटिव में भी रैशनल नंबर में कर सकते हैं -1/7 - 4 है देन माइनस है तो हम इसको रेसिप्रोकल कर लेंगे 7/4 माइनस तो ये एज इट इज़ यहाँ पावर 4 हो गया डेट इज़ ऑल्सो योर आंसर. ओके स्टूडेंट नाउ अनदर क्वेश्चन नंबर 4 क्वेश्चन नंबर 5 6 इज डेट फाइंड द वैल्यू हमें इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है. क्वेश्चन इज दैट 3^-1 एंड -2^-1 ओके दोनों की पावर में माइनस है. फर्स्टली हम इनको क्या करेंगे पॉजिटिव में चेंज करेंगे देन 1/3 - 1/2 ठीक है पावर 1 है तो पावर 1 लिखो नहीं लिखो एक ही बात है. नाउ वी टेक द एलसीएम व्हाट इज द एलसीएम ऑफ 3 एंड 2 एलसीएम क्या आ गया 6 3^2 = 6 एंड 2^3 = 6 देन योर आंसर -1/6 डेट बी द योर आंसर. इज डेट क्लियर स्टूडेंट. ओके नाउ अगेन आई एम एक्सप्लेन यू अनदर क्वेश्चन 4^-1 + 5^0 एंड मल्टीप्लाई 2^3 ओके 4^-1 है देन हम इसे पॉजिटिव में चेंज करेंगे 1/4 ओके रेसिप्रोकल हो गया. इफ एनी नंबर हैज़ पावर 0 देन इट्स वैल्यू भी 1 हमारी इसकी वैल्यू क्या हो गई 1 एंड 2^3 का मीनिंग क्या है हम 2 को 3 टाइम्स लिखेंगे 2 × 2 × 2 ओके नाउ अगेन यू टेक द एलसीएम 4 बी द एलसीएम 1 + 4 = 4 एंड 2^2 = 4 4^2 = 8 यहाँ हमारे पास क्या आ गया 8 आ गया. ओके स्टूडेंट इज डेट क्लियर देन 1 + 4 = 5 5/4 × 8 4^1 = 4 4^2 = 8 नाउ 5^2 = 10 10 बी द योर आंसर. इज डेट क्लियर हो गया 4^-1 था देन मैंने इसको क्या किया रेसिप्रोकल किया 1/4 एंड प्लस 5^0 है देन इट्स वैल्यू भी 1 मल्टीप्लाई 2^3 मीन्स 2 × 2 × 2 वी राइट इट 3 टाइम्स देन 2^2 = 4 4^2 = 8 और यहाँ आई टेक द एलसीएम 4^1 = 4 1 4
देन फोर हो गया, फोर प्लस वन फाइव, फाइव बाई फोर, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, देन फाइव टू जा टेन, देन यूर आंसर भी टेन। ओके स्टूडेंट, आई एम गिविंग यू आर टू थ्री, आई एम गिव यू आर फाइव क्वेश्चन, तो प्लीज़ सॉल्व इट एंड सेंड मी योर वर्कशीट। ओके स्टूडेंट, थैंक यू।